दोस्तों, कफ बढ़ रहा है, खांसी है, जुकाम है, दमा है और सिर में भारीपन है, बहुत गाढ़ा गाढ़ा कफ निकलता है, आपकी खांसी के साथ छाती में कफ जमा हुआ है और सिर दर्द है इस वजह से, तो आप एक बहुत अच्छी आयुर्वेदिक दवा ले सकते हैं अपने लोकल चिकित्सक के परामर्श से। एक ही गोली सुबह शाम शहद से लेंगे, बहुत जल्दी और बहुत अच्छा फ़ायदा करेगी। इस दवा का नाम है श्रृंगाराभ्र रस। श्रृंगाराभ्र रस, इसकी एक ही गोली सुबह शाम आप अगर शहद से मिला के चाटते हैं तो आपको बहुत जल्दी फ़ायदा होगा।